بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة ورثتموها بما كنتم تعملون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم پچھلے جمعے پہ ہم اسی آیہ کریمہ کا ذکر خیر کر رہے تھے اسی کی شرح بیان کر رہے تھے کہ یقیناً جو لوگ اللہ کے احکام کا انکار کرتے ہیں اللہ کے دیے ہوئے دلائل کو غلط بتاتے ہیں اطاعت الہی نہیں کرتے یا اللہ سے ایمان نہیں لاتے واستکبروا عنہ ان میں تکبر پایا جاتا ہے وہ اپنی رائے کو احکام الہی پہ افضلیت دیتے ہیں اور اس کا زیادہ اعتبار کرتے ہیں تو فرمایا ان کی سزا یہ ہے لا تفتح لهم ابواب السماء ان کے لیے کبھی آسمانوں کے دروازے نہیں کھلتے اسی دنیاوی زندگی میں پھنس کے رہ جاتے ہیں نہ ان کی دعائیں بالائے آسمان جاتی ہیں نہ ان کی روحیں اور کبھی جنت میں داخل نہیں ہو سکیں گے فرمایا مجرموں کو ہم اسی طرح سزا دیتے ہیں کہ لہم من جہنم مہاد دوزخ کی آگ اور جہنم ہی ان کا بچھونا ہوگی ومن فوقہم غواش اور اسی کا اوڑھنا بھی اوپر سے دیا جائے انسان کی بڑی معدود سی زندگی ہے اس لیے کہ اس کے مقابل جو اخروی زندگی ہے اس کی کوئی انتہا نہیں اور نہ ختم ہونے والی زندگی کے مقابلے میں دنیا کی 50, 60, 100 سال بھی ہو تو اس کی کیا حیثیت ہے یہ بہت تھوڑا سا وقت ہے بہت تھوڑا سا اس کی تھوڑی سی بڑی حد ہے آخرت کے مقابلے میں نہ ہونے کے برابر اب اس میں صرف اتنا ہے کہ ہر انسان کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ وہ اپنے بارے کیا فیصلہ کرتا ہے ایک طرف دنیا سجا دی ہے اس کی لذات ہیں اس کے حصول کے مختلف ذرائع ہیں جائز ناجائز ہیلے حوالے عہدے ہیں رتبے ہیں حکومتیں ہیں ان میں بڑی گہما گہمی ہے اور بڑے خوشی کے اسباب ہیں مال و سر ہے دوسری طرف اس نے حکومت کرنے سے عہدہ لینے سے دولت کمانے سے مال و زر سے کھانے پینے سے شادی کرنے سے گھر بنانے سے روکا نہیں ہے یہ بڑی عجیب بات ہے
दुनिया में जो नेमतें बनाई हैं उन्हें इस्तेमाल करने से अल्लाह ने रोका नहीं है। लकुम मा फिल अर्द जमीया, ज़मीन में जो कुछ नेमतें तुम्हारे ही लिए, लेकिन कायदे मुकर्रर कर दिए हैं उनको हासिल किस तरह करना है और इस्तेमाल किस तरह करना है। मना नहीं किया, किसी चीज़ से रोका नहीं, उनके हासिल करने के हुसूल के ज़ाबते बना दिए। अब ज़ाबते मानने के लिए बुनियाद है अल्लाह के साथ ईमान। किसी हुकूमत के कानून की को इताअत तब करते हैं कि उस हुकूमत को हुकूमत मानता है। जो हुकूमत से बगावत कर देते हैं वो कानून की परवाह कब करते हैं। सबसे पहली बुनियादी बात है कि अल्लाह को अल्लाह माना जाए जैसा वो है। भाई हम क्या जाने वो कैसा है, कैसा माने, इसके लिए उसने अंबिया मबूस फरमाए। हमें अल्लाह को ऐसा मानना है जैसा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मानने का हुक्म दिया है। हमारी फिका की किताबों में मौजूद है। हमारी बदनसीबी है कि ये चीज़ें न कोई बयान करता है और न कोई इन पर बात करता है और न हम पूछते ही हैं। हमारी फिका की किताबों में मौजूद है कि बच्चे को, छोटे बच्चे को जब आप अल्लाह का तसव्वुर देते हैं तो उसे ये बात तफसील से समझाएं कि मैं उस अल्लाह को मानता हूँ जिसको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो मक्के मुकर्रमा में पैदा हुए और जो हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ ले गए और जो अल्लाह के रसूल हैं, वो मनवाते हैं और वैसा ही मानता हूँ जैसा वो मनवाते हैं। ये तफसील हमारी फिका की किताबों में मौजूद है कि जब छोटे बच्चे को भी अल्लाह का तसव्वुर दिया जाए तो उसे ये बात समझाई जाए कि मैं अल्लाह को उस अल्लाह को मानता हूँ और वैसा मानता हूँ जैसा, फिर आगे तफसील दी गई है, जैसा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्के मुकर्रमा में पैदा हुए और हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए और अल्लाह के रसूल हैं, जैसा वो मनवाते हैं और जिस अल्लाह को वो, उसको मैं वैसा ही मानता हूँ। अब जब अल्लाह को अल्लाह मान लिया तो उसमें ये सारी चीज़ें माननी पड़ेंगी कि ज़मीन का खालिक भी वो है, जो कुछ ज़मीनों में इसका खालिक और मालिक भी वो है, आसमानों का खालिक और मालिक भी वो है, सारी कायनात का खालिक व वाहदहु ला शरीक है और जो कुछ इस कायनात में सब उसी का है। हम हवा में सांस ले रहे हैं, सूरज की रोशनी से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, चाँद की किरणों से फ़ायदा हासिल कर रहे हैं, सितारों के आने जाने से, समुद्रों के पानियों से, दरियाओं से, नहरों से, बारिशों से, बादलों से, तो ये सब क्या है, ये सारी नेमतें उसी की हैं। अब जिस तरह आप ये समझें कि उसका एहसान है कि उसने सूरज की रोशनी, हवा, ये चीज़ें किसी के, बारिश किसी के कंट्रोल में नहीं दी, अगर लोगों का इस पे भी हाथ चलता तो जो तकड़े होते वो कमज़ोरों से हवा भी छीन लेते, ऑक्सीजन छीन लेते, जो तकड़े होते वो गरीबों से रोशनी सूरज की भी बंद कर देते, जो तकड़े होते वो शायद अपने खेतों पे बारिशें बरसाते और गरीबों को छोड़ देते। जिस तरह सैलाब में आपने देखा कि लोगों ने बंद तोड़ के अपने खेत बचा लिए और गरीबों के गांव आबादियां गर्क कर, तो ये तो उसका एहसान है कि इन चीज़ों पर उसने किसी को कंट्रोल नहीं दिया। अब कानून उसका ये है कि तकसीम मेरी है, हासिल करने के जायज़ वसाइल, हुसूल रिज़्क के जायज़ वसाइल चार हैं, मजदूरी, मुलाजमत, तिजारत और खेती बाड़ी। हुसूल ज़र के चार हलाल और जायज़ ज़राए हैं, मजदूरी जायज़ और हलाल ज़रिया है, मुलाजमत जायज़ और हलाल ज़रिया है, तिजारत जायज़ और हलाल ज़रिया है, खेती बाड़ी ज़रात जायज़ और हलाल ज़रिया, पाँचवा कोई ज़रिया मेरे इल्म में नहीं है।
अब अगर कोई जायज़ तरीके से दौलत कमाता है तो हुक्म है कि वो अपनी हैसियत के मुताबिक लिबास पहने, अपनी हैसियत के मुताबिक गाड़ी रखे, अपनी हैसियत के मुताबिक घर बनाए। और हुजूर फरमाते हैं ये अजहार तशक्कुर का एक ज़रिया है। अगर वो दौलत के अंबार पे बैठकर चीथड़े पहन कर बैठा होगा तो ये बखील शुमार होगा। लेकिन ये ना भूल जाए कि ये दौलत किसने दी है, लिहाजा खर्च करते वक्त भी ये ख्याल रखे कि ये अल्लाह की अमानत है मेरे पास, और कहाँ खर्च करनी है, कहाँ उसने इजाज़त दी है, कहाँ उसने रोक दिया। तो इस थोड़ी सी ज़िंदगी में वो इतना करीम है कि उसने इन चीज़ों से रोका नहीं है। उसने हुसूल ज़र या दुनिया से फ़ायदा उठाने के जायज़ बड़े खूबसूरत और आसान तरीके बना दिए हैं कि इस तरीके से हासिल करो रिज़्क़ के हलाल हो, और फिर तैयब हो, उसे पाक उसमें कोई नापाक चीज़ ना मिलाओ, उसे पाकीज़ा करके खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। जायज़ हलाल तरीके से शादी करो, सुन्नत है नबी करीम सल्लम की। बल्कि एक साहबी फरमाते हैं कि अगर मेरी बीवी मर जाए और मैं बिस्तरे मर्ग पर हूँ तो मैं कोशिश करूंगा कि मेरा किसी से निकाह हो जाए। जैसे हज़रत ऐसे क्यों कि मुझे हुजूर के इरशादात का इल्म है, आप फरमाते थे कि शादीशुदा की जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं और उसका एक सजदा गैर शादीशुदा के कई सजदों से ज़्यादा अजर पाता है, क्योंकि उस पर दुनियावी जिम्मेदारियां ज़्यादा होती हैं, उन्होंने पूरा करते हुए फिर वो अल्लाह की इबादत भी करता है। तो पैसे रखने से नहीं रोका, लेकिन तुम्हारे पास हैं तो जो साल भर फालतू पड़ रहे हैं उनमें से 2.5% अल्लाह के नाम पे दे दो, गरीबों का हिस्सा दे दो उसमें से, तो रखो। जहाँ ज़रूरत आए वहाँ खर्च करो, ज़ाया ना करो, उसे ज़ाया ना जाने दो, किसी के काम आए जायज़ तरीके से खर्च करो। हुकूमत और इक्तदार हासिल करो लेकिन जायज़ तरीके से और जायज़ कामों के लिए, नेकी कायम करने के लिए, अदल कायम करने के लिए, नेकी फैलाने के लिए, अय्याशी के लिए नहीं। अब इस थोड़ी सी ज़िंदगी में मैंने देखा है कि लोग 20-20 साल जेलों में गुजार देते हैं और उन्हें 20 महीने वजारत नहीं मिलती, बरसों मार खाते हैं, सारी उम्र पैसा खर्च करते हैं, लोगों की मिन्नतें करते हैं, वोट मांगते हैं, धक्के खाते हैं, तो सारे वजीर या वजीर आज़म या सदर नहीं बनते, लेकिन लगे रहते हैं। और जब बन जाते हैं तो फिर समझते हैं कि अब हमारे हाथ इतनी मखलूक आ गई, इन सब के हुकूक हम खा जाए, ये बुरी बात है। अगर अल्लाह किसी को इख्तदार दे और वो इंसाफ करे तो वलीउल्लाह है, अदल कायम करे, लोगों के हुकूक का तहफ़ुज़ करे तो वलीउल्लाह, यही वलायत है। लेकिन अगर वही लोगों के हुकूक पे डाके मारने लग जाए तो कितना अरसा मारेगा, आखिर अपने से पहलों का अंजाम देख ले, कितने लोग आए चले गए, कितने शहनशाहों के महल्लात खंडर बन गए और कितने शहनशाहों की कब्रों पे आज बच्चे तफरी मना रहे होते हैं। कहाँ काबुल है और कहाँ बंगाला है और कहाँ कश्मीर है और कहाँ दक्कन है, ये सारा जहांगीर की कलमरों में था। आज जहांगीर के मज़ार पे बैठकर बच्चे बोतलें पी रहे होते हैं, ताश खेल रहे होते हैं। तो अपने से पहले हाकमों का अंजाम देख लें, ये थोड़ा सा वक्त है। अब इतना करम है उसका कि अदम से वजूद दिया, इंसान बनाया, अपने नबी की उम्मत में से बनाया, बेपनाह दुनियावी नेमतें दे दी, बेपनाह औसाफ वजूद के अंदर पैदा कर दिए, रिश्ते नाते, बेटे, माँ बाप, बहन भाई, औलादें, कबीले अता फरमाए। इस थोड़ी सी जिंदगी में किसी चीज़ के खाने से भी मना नहीं फरमाया।
हलाल तरीके से कमाओ और पाकीज़ा खाओ और अल्लाह का शुक्र अदा करो। अब अगर बंदा इतना भी ना करे और उसे बता भी दिया जाए कि अगर ये न करोगे तो आइंदा की ज़िंदगी में तुम्हारे साथ बहुत इसका नतीजा बहुत बुरा होगा और तुम्हें भुगतना पड़ेगा, तो अगर बंदा इतना भी न करे तो वो करीम फरमाता है कि मैंने तो बहुत दामन कर्म वसी किया, इसने मेरा दामन झटक दिया और इबलीस के पीछे चला गया। अब ये अपनी मेहनत से जहन्नम में दाखिल हुआ। याद रखें, ये जो अजीब बात कही जाती है ना कि जन्नत में जाने के लिए बड़ा औखा होना पड़ता है और बड़ा मुजाहदा करना, मैं समझता हूँ ये सही नहीं है। जन्नत में जाने के लिए तो सादा सादा काम, सच बोलना आसान है, झूठ बोलना मुश्किल है। मजदूरी करके खाना आसान है, चोरी करके जुआ खेल कर ढाका मार कर लाना मुश्किल है। शादी करना आसान है और बदकारी करना मुश्किल है। हलाल खाना आसान है, हराम खाना मुश्किल है। मैं समझता हूँ कि बंदा बड़ी मेहनत करके दोज़ख में जाता है। ज़्यादा मेहनत दुनियावी ज़िंदगी में दोज़खी को उठाना पड़ती है कि वो मुश्किल काम करता है, दुनिया की मलामत भी सहता है, माशरे की लान तान भी सहता है, जेलें भी भुगतता है, मारें भी खाता है और तब जाके दोज़ख पहुँचता है। तो फरमाया जब ये इतनी मेहनत करके दोज़ख में आए हैं तो अब इनकी खातरदारी बड़ी की जाएगी कि इनका बिछोना भी जहन्नम की आग का होगा और इनके ऊपर ढांपने वाली चीज़ गवाश ओढ़ना भी जहन्नम की आग का होगा। वकज़ालिक नज़्ज़ि ज़ालिमीन, ज़ालिमों को हम ऐसी ही सज़ा देते हैं, यानी इन्होंने तो ज़ुल्म की हद कर। अल्लाह करीम के परवरदिगार आलम होने का इनकार कर दिया, उसके खालिक होने को तस्लीम नहीं किया, उसके हक़ हाकमियत का इनकार कर दिया, उसके हक़ हाकमियत को नहीं माना। अब आपके पास दुनियावी हुकूमत है, आने जाने वाले फ़ानी लोग हैं, कोई हुकूमत के अहकाम का इनकार करे तो बागी करार देकर जेल में डाल दें। फरमाया इसने भी बगावत की, जहन्नम मेरी जेल है, हमने जेल में डाल दिया, अब ओढ़ना बिछोना जहन्नम में आग ही का है। और जो जुल्म करते हैं, यानी जुल्म होता है वज़ा शैफ़ ही गैर महल्ले ही, किसी चीज़ को ऐसी जगह रखना जो उसका मकाम ना हो, ये जुल्म कह, यानी किसी काम को गलत तरीके से करना, अकीदे में गलती, शिरक आ गया, कुफर आ गया, अमल में गलती, खिलाफ शरीयत, ये सारा जुल्म है। तो फरमाया जब इसने थोड़ा सी इसे मोहलत मिली तो उसमें इसने सिवाय जुल्म के और कुछ नहीं किया, तो अब बड़ी मुद्दत में उसको भुगतता रहेगा। इंतखाब इसका अपना था, इसके सामने थी जन्नत भी दोज़ख भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खोल कर बयान कर दी, कुरान करीम ने वजाहत से बयान कर दी, अकायद से लेकर आमाल तक कि जन्नत के जाने के लिए अकीदा क्या होगा, आमाल क्या होंगे, और उसके खिलाफ होंगे तो वो जहन्नम में ले जाएंगे। अब इसने अपनी पसंद से मेहनत करके, मुशक्क़त करके, रातें नेक करके, मारें खा के, मलामत बर्दाश्त करके, लान तान बर्दाश्त करके, जेलें भुगत कर, ये बड़े मेहनत करके जहन्नम में पहुँचा है। अब इसे फरमाया जहन्नम में तो मौज करनी चाहिए, जो कुछ है वो तो इसे बहुत सा मिलना चाहिए, लिहाजा इसका ओढ़ना बिछोना सब आग का बन जाएगा। अब इसके मुकाबले में जन्नत में जाने के लिए फरमाया किसी को औखा नहीं होना पड़ता, वो जो पंजाबी लफ्ज़ है ना औखा, अब इसकी वजाहत उर्दू नहीं कर सकती। उर्दू में मैं कहूँगा मुशक्क़त नहीं उठानी पड़ती, मुजाहदा नहीं करना पड़ता, मेहनत नहीं करो, तो वो मफहूम अदा नहीं होगा। पंजाबी का लफ्ज़ जो है ना औखा, वो सही मफहूम अदा। फरमाया जन्नत में जाने के लिए किसी को औखा नहीं होना पड़ेगा, इसलिए
कि वल्लज़ीन आमनु व अमिलुस सालिहात ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, जो लोग ईमान लाते हैं और नेक काम करते हैं, इताअत करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की, पैरवी करते हैं मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो उन्हें हम कोई ऐसा काम कहने को करने को नहीं कहते जो ना कर सकते। यानी जो काम उनके बस में नहीं है उसके वो मुकल्लफ, उनसे उसके बारे पूछा ही नहीं जाएगा। ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, हम किसी जान को उस काम की तकलीफ नहीं देते जो जिसकी हमने उसे ताकत न दी। तो फिर जन्नत जाना औखा तो ना हुआ, फिर तो सौखा हो गया। औखा काम तो वो होता है जो अपने बस में ना हो, जिसके लिए तकलीफ करनी पड़े। फरमाया जन्नत जाने के लिए कोई औखा काम हम नहीं करते। जो बंदा जो काम नहीं कर सकता उसके करने का मुकल्लफ है। अब नमाज में क्याम फ़र्ज है, फराइज़ सलात में है क्याम। अगर कोई बंदा खड़ा नहीं हो सकता, बैठ के पढ़ ले क्याम माफ़ हो, कमाल है। हाँ तो रोज़ा फ़र्ज है, बीमार है कज़ा कर ले, तकलीफ़ है ना रखो, बाद में कज़ा कर लेना। और अगर ऐसा बीमार है, ऐसी कोई बीमारी है कि ठीक होने की उम्मीद ही नहीं, या उम्र इतनी हो गई है कि अब उसके सेहतमंद होने की उम्मीद नहीं, तो फ़िदिया दे दो, एक मस्कीन को सुबह शाम खाना खिला दो, तुम्हारा रोज़ा हो, तो मौजें हो गई। वुज़ू नहीं कर सकता, कोई बीमारी है या पानी नहीं मिला, फरमाया तो ये मिट्टी पे हाथ मार के मुँह पे फेर लो, हाथों पे फेर लो, तो वुज़ू से, हुजूर फरमाते हैं वुज़ू से जिल्द पाक होती है, तयम्मुम से हड्डियाँ और उनका गोदा भी पाक हो जाता, वो गुस्ल को भी कफायत कर गया, वुज़ू को भी कफायत कर गया। जो काम कर नहीं सकता उसके करने का उसे हुक्म ही नहीं दिया जाता, न उसके बारे उससे सवाल होगा। फरमाया इतनी आसान ज़िंदगी वाले लोग जो हैं, औलाएक असहाबुल जन्ना, ये जन्नत के रहने वाले। ये यहाँ कोई बात उलट दी गई है, हमें जो बताया जाता है वो कहते हैं जन्नत बड़ी औखी है और दोज़ख में तो बंदा गरम से जा पड़ता है, लेकिन बात जब कुरान से पूछी जाए तो बात बिल्कुल मुख्तलिफ है। जन्नत जाना आसान है और दोज़ख जाने के लिए औखा होना पड़ता है, मुश्किल उठानी पड़ती है, तकलीफ़ करनी पड़ती है, भाग दौड़ करनी पड़ती है, जेलें भुगतना पड़ती हैं, ज़माने की लान तान सुनना पड़ती है। उलायक असहाबुल जन्ना, ये लोग जन्नत में रहने वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, और याद रखो ये वहाँ हमेशा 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 रहेंगे, कोई इन्हें वहाँ से निकालेगा न, उसकी नेमतें ख़त्म होंगी न वहाँ का आराम ख़त्म होगा, न कोई इन्हें वहाँ से निकालेगा, न इन्हें मौत आएगी, ये हमेशा हमेशा हमेशा। उस करीम ने इंसान को शऊर बख्शा, भले बुरे की तमीज़ बख्शी, अपनी अजमत का शऊर बख्शा, ये उसका बहुत बड़ा एहसान है। खाने पीने का, लिबास का, ये शऊर तो बहुत सी दूसरी मखलूक में भी है, बड़ी दूसरी मखलूक को भी बड़े बड़े कमालात अता किए हैं उसने। अगर कोई बहुत बड़ा इंजीनियर है तो शायद शायद की मक्खियों का छत्ता कोई इंजीनियर न बना सके जैसा वो खुद बनाती हैं। हज़ारों खाने बनाती हैं, हर खाने के ज़िले एक जितने और एक जैसे हैं, हर खाने की दीवारें एक जितनी मोटी और एक जितनी ऊँची और पतली मोटी एक। ये तो मेरे ख्याल में अगर उसे देखा जाए तो बड़े इंजीनियर भी लगे तो वैसा नहीं बना सकते उस मोम से। अगर किसी में उड़ने का कमाल है तो गिद्ध भी उड़ते फिरते हैं और परिंदे भी उड़ते फिरते हैं। अगर किसी कोई
कोई शोबा ज़िंदगी का देख लो, उसमें जो कमाल भी है वो अल्लाह ने, एक मक्खी भी उड़ती फिरती है और चीज़ें चुराती फिरती है और अपना करती फिरती है, सारी जो आम मखलूक है उसमें वो कमालात पाए जाते हैं। एक बात जो कहीं नहीं है वो है अल्लाह की मार्फत, अल्लाह को पहचानना और उसको जैसा वो है वो वैसा मानना, इसकी इस्तेदाद उसने इंसान को दी। ये इस्तेदाद मार्फत इलाही फरिश्तों में भी नहीं है। फरिश्ते भी हुक्म की इताअत करते हैं, हाकिम की ज़ात की तरफ आँख उठाकर देखने की जरूरत नहीं रखते। हाकिम को पहचानना और कमाल है, ऐसा पहचानना कि उसकी मोहब्बत का दावा कर बैठना। यार मोहब्बत के लिए तो जानना बुनियाद है। एक किसी चीज़ को, किसी फर्द को आप जानते ही नहीं तो उसे मोहब्बत क्या करेंगे। यानी बुनियाद जो है मोहब्बत की वो जानना है। आप दौलत से मोहब्बत करते हैं तो दौलत की इफादियत से वाकिफ होते हैं तो करते हैं, ओहदे से मोहब्बत करते हैं तो उसकी इफादियत से वाकिफ होते हैं तो करते हैं, किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसे जानते हैं तो उससे करते हैं, जानते नहीं जिससे उससे मोहब्बत क्या करेंगे। अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा भी मार्फत इलाही है, अल्लाह को जानेगा तो वह। अब मुश्ते गुबार में वो तौफीक रख दी कि वो चाहे तो दामन मोहम्मद को थामे, दामन रसालत को थामे, अपने नबी के दामन को थामे, जिस उम्मत में भी है तो वो नबी की ज़ात उसके दिल को वो नूर अता करेगी कि वो जमाल बारी से आशना होकर अल्लाह पर आशिक हो। दूसरी तरफ चंद लुक में चार चमकदार चीथड़े और चंद रोज़ की वाह वाह, ये दुनिया की ज़िंदगी। अगर किसी ने खद्दर पहन लिया तो उम्र उसकी भी गुजर गई, और जिसने रेशम पहन लिया दिन उसके भी गुजर गए। कोई बादशाह सवेरे उठा तो उसने महल के झरोके से देखा कि दूर पत्थर से पड़े हैं, बजरी का ढेर है और उस पर कोई बंदा सो रहा है। तो बड़ा हैरान हुआ कि शाही बिस्तर पे नींद नहीं आती, दवाएं खाना पड़ती हैं और ये आदमी बजरी के ढेर पे सो रहा है, ये कैसा बंदा है। उसने बुलवा लिया दरबार में। वो जब पेश हुआ तो उससे पूछा कि तुम पत्थरों पे सो रहे थे। उसने कहा जी जहाँ पना, तो वहाँ तुम्हारी रात कैसे बसर हुई। उसने कहा कुछ आप जैसी कुछ आपसे बेहतर। उसने कहा जी बात है, मुझसे बेहतर कैसे। उसने कहा जी जितना मैं जागता रहा मैं अल्लाह का जिक्र करता रहा, आप जागते रहे आप दुनिया के बखेड़े सोचते रहे, मेरा वो वक़्त आपसे बेहतर था। और जब मैं सो गया, मैं पत्थरों पे सो गया, आप पलंग पे सो गए, जैसे आप सो गए वैसे मैं सो गया, वो आप जैसी। मेरे भाई कोई बड़े लजीज खानों से पेट भर के आता है और कोई सूखी रोटी खा लेता है, वक़्त दोनों का बसर हो जाता है। कोई रेशमी लिबास पहने या चीथड़े, दिन गुजर जाता है। लेकिन जो अल्लाह को पहचानता है और जिसने इन चीथड़ों पे बसेरा कर लिया और अजमत इलाही को छोड़ दिया, उनमें बड़ा फासला हो जाता है, बड़ा फर्क पड़े। फरमाया जन्नत मैंने मुश्किल नहीं रखी, जन्नत तो आसान कर दी है। सादा सी बात है, खाओ पियो कमाओ अच्छा पहनो अच्छी तरह रहो, लेकिन शर्त यह है कि उस तरह से करो जिस तरह मेरा नबी बता दे। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, दो काम जिन्होंने किए, एक तो ईमान लाए, अल्लाह को माना, अल्लाह के नबियों को माना, अल्लाह के फरिश्तों को माना, ज़रूरियात दीन को माना, किताबों को माना, आखरत को माना, हिसाब किताब को माना। जो ईमान लाए
وَعَمِلُ الصَّالِحَاتِ, और उन्होंने अच्छे काम किए। यार हर बंदा कहता है मैं अच्छा ही करता हूँ, हत्ता के चोरों डाकुओं के पास भी जवाब होता है, कहते हैं ये ना करते तो और क्या करते, यही तरीका था। तो फिर कौन कौन तय करेगा कि कौन अच्छा काम है? अच्छा काम वो है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया या करने का हुक्म दिया। यानी अच्छाई का मायार क्या है? अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान हकीम में आता है, अल्लाह करीम फरमाते हैं अगर मैं इन्हें हुक्म दे देता कि अपने सर कलम कर दो, अगर मैं इन्हें हुक्म दे देता कि अपने घर छोड़ दो और चले जाओ बाहर जंगलों में निकल जाओ, तो बड़े थोड़े लोग ये जुरत करते। लेकिन फरमाता है कि फ़ायदा उसी में होता कि अगर ये अपने सर काट देते और घर छोड़ देते तो फ़ायदा उसी में होता। मैंने ये तो नहीं कहा, मैंने तो कहा है कि मेरे नबी की इताअत कर लो और ज़िंदगी पुरासाश और आराम से गुजार, ये उस पर भी राजी नहीं। तो फरमाया जो लोग ईमान लाते हैं और पैरवी करते हैं, अमल उस्सालिखात का अगर मैं ये तर्जमा कर दूं कि मोहम्मद रसूलल्लाह की पैरवी करते हैं तो मफहूम का हक अदा हो जाए। ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला, उनमें से किसी को हम वो काम करने का हुक्म नहीं देते जिसकी उसमें ताकत ना हो। उलाएक असहाबुल जन्नत, ये सब जन्नत के रहने वाले हैं, ये जन्नत के बासी हैं, ये जन्नत के शहरी हैं, ये जन्नत में रहने वाले हैं। हुम फीहा खालिदून, और वहाँ हमेशा हमेशा रहेंगे। अब जन्नत में मौज होगी, फरमाया दाखले से पहले नज़ाना माफी सुदूरहिम मिन गिल्लिन। पहली बात तो ये है कि इंसान तो इंसान ही होता है, दुनिया में रहकर उसकी मासूसात में कमी बेशी आती रहती है और बेशुमार चीज़ें उसे नागवार गुजरती हैं। बाप को बेटे का एक काम नागवार गुजरता है, बेटे को बाप की एक बात नागवार गुजर सकती है। तो दुनिया में रहते हुए दिलों में नागवारी सी भी आ जाती है। तो सारे मोमिन तो होंगे लेकिन बाज़ को बाज़ से कुछ गिला शिकवा होगा, या बाज़ को बाज़ की कोई बात पसंद नहीं होगी, या आपस में कुछ नागवारी होगी। फरमाया नज़ाना माफी सुदूरहिम मिन गिल, उनके दिलों को हम इस तरह साफ कर देंगे कि दुनिया की किसी बात की कोई नागवारी दिलों में बाकी नहीं, मोहब्बत ही मोहब्बत रह जाएगी, प्यार ही प्यार रह जाएगा, शफकत ही शफकत रह जाएगी, और कोई नागवारी की जो है मासूसात और कैफियात वो किसी दिल में नहीं रहेंगी। तजरी मिन तख्तिहिम अल-अनहार, और ये जो अल्लाह के बनाए हुए बाग हैं जिसे जन्नत या बहिश्त कहता है। फरमाया दुनिया में जहाँ पानी पहुँचता है वहाँ आप बाग लगा सकते हैं, जहाँ पानी नहीं है वहाँ नहीं लगा सकते। बाग पानी के मोहताज होते हैं, जहाँ नहर या दरिया या कोई तालाब या ट्यूबवेल या पानी जहाँ पहुँचता है बाग। फरमाया जन्नत मेरे बाग जो जन्नत के बाग हैं, नहरें उनके ताबे हैं। आप पहाड़ी की चोटी पे बाग लगाएं तो नहर का काम है वहाँ पहुँचना। वो ऐसे बाग हैं कि नहरें उनके ताबे बहती हैं, यानी उनमें कभी खजान नहीं आती, सूखा नहीं आता, मुरझाते नहीं हैं। और जब वहाँ पहुँचेंगे तो वो कहेंगे कालुल हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा, वो कहेंगे सब खूबियाँ उस पाक परवरदिगार की हैं, अल्लाह की हैं, जिसने हमें यहाँ तक पहुँचने की हिदायत नसीब फरमाई, तौफीक अता फरमाई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता किया और आपकी ग़ुलामी के शरफ से नवाजा और आपका इत्तबा करने की तौफीक अता फरमाई। हुमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, अगर अल्लाह हमें थाम न लेता तो
तो हम यहाँ नहीं पहुँच सकते थे, हम भी किसी दुनिया के बखेड़े में खो जाते, किसी दुनियावी लज्जत आसाइश के पीछे चले जाते, किसी लालच में आकर ज़ाया हो जाते। ए अल्लाह, ये भी तेरा एहसान है कि तूने हमें हिदायत नसीब फरमाई। और फिर वहाँ खड़े होकर कहेंगे, लकद जात रसुल रब्बिना बिल हक, या पक हो गया है, यकीन हो गया, पक्की बात हो गई कि अल्लाह के रसूल हक के साथ मबूस हुए थे। अल्लाह के नबियों ने हक की तरफ दावत दी, हक के साथ दावत दी। वनूदू अंतिल कुमुल जन्नत व रस्तमुहा बिमा कुंतुम तामलून, और उन्हें पुकार कर कहा जाएगा, हातिफ पुकार कर कहेगा भी ये है वो जन्नत जिसका तुम्हें मालिक बना दिया गया है, ये मेरी जन्नतें हैं, ये मेरी बहिश्तें हैं। उरस्तमुहा, तुम आप इसके वारिस बन गए हो, तुम इसके मालिक बन गए हो, आज तुम्हें अता कर दी गई हैं, ये तुम्हारी हो गई हैं। बिमा कुन तुम तामलून, इसलिए कि तुमने मेरे नबी की गुलामी की, तुमने मेरे अहकाम की पैरवी की, उन आमाल की वजह से जो तुम दुनिया में करते थे। यानी वो आमाल क्या थे? अमल सालेहात। अमल साले क्या है? मोहम्मदुर रसूल की पैरवी, इत्तेबा और अताअत। तो फरमाया, जब वो अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे और कहेंगे कि अल्लाह हम भी बाकियों की तरह शायद दुनिया में खो जाते, लेकिन तूने हमारी रहनुमाई फरमाई, दस्तगीरी फरमाई और हमें यहाँ पहुँचा दिया, तेरा बड़ा शुक्र है, तो ऐलान होगा कि आज से ये जन्नतें तुम्हारी हैं, मौज करो, इसलिए कि तुमने उस थोड़े से वक़्त में मेरे नबी की गुलामी कर ली थी, मेरी अताअत कर ली थी, नेक काम कर लिए थे। इससे आगे अगली आयात में जन्नतियों और दोज़खियों का मुकालमा है, वो देखेंगे, लोगों को पहचानेंगे दोज़ख में पड़े हैं, इतनी नज़र होगी कि जन्नत से दोज़ख के बासी नज़र, और दोज़खियों को भी इतनी नज़र दीजिए, उन्हें भी जन्नत नज़र, आवाज़ भी एक से दूसरी जगह पहुंच रही होगी, बातें करेंगे। इंशाअल्लाह अगले जुम्मे देखेंगे कुरान क्या बताता है कि वो क्या बातें करेंगे, दोस्ती क्या कहेंगे, जन्नती क्या कहेंगे। व आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहु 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 अल्लाह। हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आबान मद्द जिल्लहुल आली दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में सालहा साल से कुरान और हदीस के ऊपर खिताबात कर रहे हैं और सिलसिले नक्शबंदिया उवैसिया के मुताबिक लोगों को जिक्र इलाही की तरबियत दे रहे हैं। वो कुरान पाक की तफसीर तरतीब वार बयान कर रहे हैं। तफसीर कुरान को वो मौजूदा मुल्की और बैन अल-अक़वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा एकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद जियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।